अच्छा, मम्मा ने एक सरप्राइज भेजा है जो मुझे भी नहीं पता है, ना ही पापा को पता है, और सिर्फ मम्मा को पता है। ठीक, और कई वीडियोस हैं, प्लीज़ आप उनको जाकर लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और इस वीडियो को देखने से पहले प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। और सीधा आते हैं उस पर, और अमेज़ोन से ऑर्डर हुआ है ये, तो अपनी ताकत से खोलूँगा यहाँ से। मैं ऐसे ही खोल ले रहा हूँ, वो हिंदुस्तान गेम रॉकी की तरह वो इंचार्टेड कैचे से खुल। वो इसमें पजल है, नहीं एक नहीं, इसमें कई सारे पजल्स हैं जिनको हमें मिला के कुछ ये बनाना है। अब देख सकते हैं, और पीछे पूरे इंडिया का मैप है। कोई दिक्कत तो नहीं है, आप देख सकते हो। तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो इसकी प्राइस है 259। ज़्यादा अच्छा लगा, और ये यूज़फुल भी है आपकी नॉलेज के लिए, हार्ट्स के लिए मतलब, और ये मुझे बहुत पसंद आया है। थैंक यू मम्मा।